हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो एक ब्लूटूथ बॉक्स का बोर्ड है। तो इसका जो साउंड आईसी है वो ख़राब है। तो इसका जो आईसी है वो तो आसानी से मिलता नहीं। तो आप चाहे तो यहाँ पे नया बोर्ड यूज़ कर सकते हैं, और नहीं चाहे तो ऐसे जो छोटा ऑडियो बोर्ड होता है इसका यूज़ आप इसके साथ कर सकते हैं। तो ये आपको मार्केट में 35 से 40 रुपए के आसपास आपको मिल जाएगा। तो ये जो बोर्ड है फ़िलहाल ठीक है, सिर्फ इसका ऑडियो जो आईसी है वो ख़राब है। तो यहाँ पे जो आईसी था उसका पिन आउट डायग्राम आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आईसी का जो काट का निशान है वो राइट साइड की तरफ है, और एकदम ऊपर में जो 4 नंबर पिन है वो इसका इनपुट है, और इसका 3.7 वोल्ट है, और इसका ग्राउंड है। ठीक है। तो आपका बोर्ड में जिस नंबर का ऑडियो आईसी है उस नंबर को गूगल पे उसका पिन आउट डायग्राम देख लेना है, क्योंकि हो सकता है आपका बोर्ड में दूसरे नंबर का आईसी लगा हो। तो अब इसका जो कनेक्शन है वो कर लेते हैं। तो एक ब्लैक वायर लेंगे और ब्लैक वायर को ग्राउंड के पिन के साथ कनेक्ट करेंगे। तो आप डायग्राम के हिसाब से आप देख सकते हैं जो ग्राउंड है इसका वो 2 नंबर पिन में है। तो इस वायर को 2 नंबर पिन के साथ कनेक्ट कर लेंगे। तो आप एक रेड वायर लेंगे और रेड वायर को कनेक्ट करेंगे जो 3.7 वोल्ट का जो पिन है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। तो ये यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। तो अब ऑडियो बोर्ड का जो पावर का सप्लाई है उसके साथ आप इन दोनों वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो ब्लैक को कनेक्ट करेंगे ग्राउंड के साथ। तो आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं। तो ब्लैक को ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, और रेड को कनेक्ट करना है यहाँ पे जहाँ पे लिखा है 5 वोल्ट। तो वहाँ पे इसको कनेक्ट कर देना है। तो इसका कनेक्शन अब हो चुका है। तो आप इस बोर्ड से हम वो जो ऑडियो बोर्ड है उसका इनपुट लेंगे। तो यहाँ पे एक येलो वायर लेंगे, और येलो वायर को आप जहाँ पे देख सकते हैं इनपुट लिखा है 4 नंबर पिन में, तो वहाँ पे आप कनेक्ट कर देंगे। तो आप एक ग्रीन वायर लेंगे और ग्रीन वायर को आईसी जहाँ पे कनेक्ट था बीच में, तो वो भी उसका ग्राउंड है, तो उसके साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है। तो अब इन दो वायर को जो इनपुट का वायर था उसको कनेक्शन अब कर लेते हैं। तो ग्रीन वाला को ग्राउंड में लगाएंगे, और येलो वाला को आप लेफ़्ट साइड पे भी लगा सकते हैं, राइट साइड पे भी लगा सकते हैं। तो राइट साइड पे लगाने पे आपको राइट चैनल का स्पीकर कम करेगा, और लेफ़्ट चैनल पे लगाने पे लेफ़्ट चैनल का स्पीकर कम करेगा। ये आपको ध्यान में रखना है। तो आप इन स्पीकर को आप कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पे इस कनेक्टर को हम काट लेंगे क्योंकि ये यहाँ पे यूज़ नहीं होने वाला है। तो अब इस ब्लैक वायर को कनेक्ट करेंगे हम स्पीकर का जो माइनस है उसके साथ कनेक्ट करने वाले हैं, और इस रेड को हम कनेक्ट करेंगे स्पीकर का जो प्लस है उसके साथ कनेक्ट कर लेंगे। तो इसका तो कनेक्शन हो चुका है, पर यहाँ पे इसका जो 3.7 वोल्ट का सप्लाई का वायर है इन दोनों वायर को खोल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं देखना भूल गया था कि यहाँ पे 3.7 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो इसको एक बार चेक कर लेंगे। तो अब इस बोर्ड को हम ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो ब्लू लाइट है वो जल रहा है, मतलब कि ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.89 वोल्ट आ रहा है। ठीक है। तो अब फिर से इसका जो कनेक्शन है वो यहाँ पे कर लेते हैं। तो इसके साथ इसका जो बैटरी था उसको कनेक्ट कर लेंगे और देखेंगे ये पहले की तरह काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो अब इसको ऑन कर लेते हैं, और इसका जो सॉन्ग है वो ज़्यादा देर तक नहीं चलाएंगे क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है। Play by TF card.
इसके अंदर अच्छे से फिट कर लिया हूँ। तो इसको ब्लूटूथ ऑन करके इसको देख लेते हैं ये कैसे काम करता है। Bluetooth mode. तो यहाँ पे पहले की तरह ही काम कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर